ये कुकर में मैंने ऑयल लिया, ऑयल गर्म हो गया, डालेंगे जीरा, मसाले, डालिए प्याज, प्याज डालकर हिला लीजिए। प्याज फ्राई हो गए, डालिए लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर हिला लीजिए। डालिए जरा सा पानी, मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक डालिए, दाल डालकर हिला लीजिए। टमाटर डालकर हिला लीजिए। डालिए पानी, लीजिए 6-7 सीटी और बन जाएगी अक्खी मसूर दाल की सब्जी। और ये बन गई अक्खी मसूर दाल की सब्जी। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है, तो फिर बनाइए झटपट से इसी तरह से।